हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको सेकंड हैंड ट्रक के बारे में बता रहा हूँ जो कि यहाँ पर रनिंग कंडीशन में बेचना है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। अब दोस्तों आपको जो पहले नंबर की जो ट्रक दिखाई दे रही है जो कि टाटा अल्ट्रा 1518 के नाम से यहाँ पे जानी जाती है। दोस्तों बताना चाहूँगा अकोला में ये गाड़ी आपको अवेलेबल हो रही है। 2018 का मॉडल है और सिर्फ 40,000 किलोमीटर यहाँ पे जो है चल चुकी है। गुड कंडीशन में और रनिंग कंडीशन में गाड़ी आपको यहाँ पर जो है अवेलेबल हो रही है। 22 फीट में आपको ये गाड़ी यहाँ पर जो है अवेलेबल हो रही है। अब दोस्तों बात करते हैं इसके प्राइस के बारे में। तो इसका जो प्राइस है ऑनर ने डिसाइड किया है दोस्तों 13,51,000 रुपये। 13,51,000 के हिसाब से 2018 का ये मॉडल अगर आपको अच्छा लगता है तो आप नीचे दिए गए नंबर पे कॉल करके आप पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे ले सकते हैं। गाड़ी का जो लुक है आप फोटो में यहाँ पर जो है देख सकते हैं, तो जरूर कॉल करें। अब जो सेकंड नंबर की ट्रक आपको जो दिखाई दे रही है जो कि टाटा 909 के नाम से जानी जाती है। टाटा मोटर्स का ये ब्रांड है। साथ में 2012 का ये मॉडल है और 1,50,000 किलोमीटर यहाँ पे जो है चल चुकी है। गाड़ी की जो कंडीशन है बहुत ही अच्छी है और इसके पूरे के पूरे जो पेपर है पूरे ओके हैं। साथ में यहाँ पर बताना चाहूँगा टायर्स पूरे यहाँ पर आपको जो है न्यू कंडीशन में यहाँ पर दिखाई देंगे। उसी के साथ साथ दोस्तों पुणे में गाड़ी अवेलेबल हो रही है। अब दोस्तों बात करते हैं इसके प्राइस के बारे में। तो इसका जो प्राइस है ऑनर ने डिसाइड किया है दोस्तों 6 लाख रुपए। 6 लाख के हिसाब से 2012 का ये मॉडल अगर आपको अच्छा लगता है तो आप नीचे दिए गए नंबर पर कॉल करके पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे ले सकते हैं, तो जरूर कॉल करें। अब जो तीसरे नंबर की जो ट्रक आपको दिखाई दे रही है जो कि महिंद्रा ट्रक शो के नाम से जानी जाती है। साथ में दोस्तों 12 व्हीलर में ये जो ट्रक है आपको अवेलेबल हो रही है। दोस्तों बताना चाहूँगा पुणे में गाड़ी आपको मिल रही है। 2014 का ये मॉडल है। साथ में 3,50,000 किलोमीटर यहाँ पे जो है चल चुकी है। फिटनेस और इंश्योरेंस इसका फरवरी 2021 तक यहाँ पर आपको जो है मिल रहा है। अब दोस्तों बात करते हैं इसके प्राइस के बारे में। तो इसका जो प्राइस है ऑनर ने डिसाइड किया है 14,51,000 रुपये। 14,51,000 के हिसाब से 2014 का ये मॉडल अगर आपको अच्छा लगता है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक नंबर दिखाई देगा। उस नंबर पे कॉल करके आप पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे ले सकते हैं। गाड़ी का जो लुक है आप यहाँ पर फोटो में देख सकते हैं। अब जो चौथे नंबर की ट्रक जो आपको दिखाई दे रही है जो कि टाटा 1109 के नाम से जानी जाती है। 2012 का ये मॉडल है। साथ में 2 लाख किलोमीटर यहाँ पे जो है चल चुकी है। उसी के साथ साथ दोस्तों बताना चाहूँगा पुणे में गाड़ी आपको यहाँ पर अवेलेबल हो रही है। बात करते हैं दोस्तों इसके प्राइस के बारे में। तो इसका जो प्राइस है ऑनर ने डिसाइड किया है 6,50,000 रुपये। 6,50,000 के हिसाब से 2012 का मॉडल अगर आपको अच्छा लगता है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक नंबर दिखाई देगा। उस नंबर पे कॉल करके आप पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे ले सकते हैं। गाड़ी का जो लुक है आप यहाँ पर फोटो में देख सकते हैं। गाड़ी की कंडीशन आप यहाँ पर जो है देख सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको 4 सेकंड हैंड ट्रक के बारे में बताया। आपको आज का वीडियो कैसा लगा इस बार मुझे कमेंट करके जरूर बताना। साथ में अपना जो चैनल है दोस्तों इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो चलिए दोस्तों थैंक यू वेरी मच दोस्तों।